नमस्कार दोस्तों, एजुकेयर करंट अफेयर सीरीज में आपका स्वागत है। आज है 10 अप्रैल 2020 और 10 अप्रैल 2020 की जितनी इंपॉर्टेंट न्यूज़ बनेगी सभी को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये पूरा सेशन हिंदी में रहने वाला है। ये आपके यूपीएससी, बैंक, एसएससी, पटवारी, रेलवे, डिफेंस, अन्य जितने भी गवर्नमेंट सर्विसेज के एग्जाम है सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो की पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। चलते हैं आज की फर्स्ट न्यूज़ की तरफ। आज की फर्स्ट न्यूज़ है, भारत सरकार ने कोरोना से लड़ने के लिए IGOT ई लर्निंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। क्या होता है ये IGOT ई लर्निंग प्लेटफॉर्म? इसकी फुल फॉर्म बनती है इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट ऑनलाइन ट्रेनिंग। तो हमारे देश में कोरोना वायरस से लड़ने के लिए जितने भी लोग लगे हुए हैं, चाहे वो डॉक्टर हो, नर्स हो, चिकित्सा सहायक, स्वच्छता कर्मचारी, तकनीशियन, ANM, सहायक कर्मचारी, विभिन्न पुलिस संगठन, सभी प्रकार के युवा केंद्र संगठन और स्वयंसेवक, इन सभी में जो 1.5 करोड़ के लगभग जो लोग काम कर रहे हैं कोरोना वायरस से लड़ने के लिए, उन्हें ये ट्रेनिंग देगा। कौन देगा? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। किसके थ्रू देगा? मानव संसाधन विकास मंत्रालय के थ्रू। अच्छा, मानव संसाधन विकास मंत्रालय के पास एक प्लेटफॉर्म है, क्या नाम है? दीक्षा प्लेटफॉर्म है। ये प्लेटफॉर्म मानव विकास मंत्रालय टीचर्स को ट्रेनिंग देने के लिए काम में लेता है, तो इसी प्लेटफॉर्म के थ्रू ये ट्रेनिंग देने का भी काम करेगा। अब इस ट्रेनिंग में क्या क्या रखा जाएगा? तो आईसीयू की देखभाल, वेंटिलेशन प्रबंधन, PPE के माध्यम से संक्रमण से बचाव। ये PPE क्या होता है? पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट। तो आपने देखा होगा जब इलाज करते समय जो डॉक्टर्स कंप्लीट ड्रेस्ड होते हैं, जो कंप्लीट पहन के रखते हैं, चाहे वो सूट हो, अपने फेस शील्ड हो, जो चेहरे पे ढक के रखते हैं ताकि वायरस जो कीटाणु है वो ना आ पाए, ग्लासेस पहन के रखते हैं, मास्क पहन के रखते हैं, हाथों में ग्लव्स पहन के रखते हैं, शूज़ पहन के रखते हैं। ये जितना भी जितने भी कंप्लीट ये जो आइटम्स होते हैं जो शरीर पे पहनते हैं, उन सभी को बोलते हैं PPE। तो इससे संक्रमण से कैसे बचा जा सके, क्वारंटाइन, आइसोलेशन और प्रयोगशाला से संबंधित ये ट्रेनिंग देने का काम करेगा। कौन? दीक्षा प्लेटफॉर्म के थ्रू IGOT ई लर्निंग प्लेटफॉर्म। अच्छा, हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट ऑनलाइन ट्रेनिंग लॉन्च किया है। इससे पहले क्या क्या लॉन्च किया है कोरोना वायरस के लिए? तो कोरोना कवच, आरोग्य सेतु और कोविड न्यूज़ बाई MIB, ये सब स्कीम्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है। अब चलते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। अगली न्यूज़ है, भारतीय सेना ने LNT के साथ एडवांस IT नेटवर्क बनाने के लिए समझौता किया है। तो ये LNT क्या है? लार्सन एंड टुब्रो। तो ये अपने भारत की सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और कंस्ट्रक्शन की सबसे बड़ी कंपनी है। तो इसके साथ भारतीय सेना ने एक समझौता किया है, एक कॉन्ट्रैक्ट किया है, एक पार्टनरशिप किया है। किसके लिए? अपने सशस्त्र बलों को मजबूत करने के लिए। कौन? भारतीय सेना। तो अपने सशस्त्र बलों को मजबूत करने के लिए और सेना नेटवर्क को संचालित करने के लिए समझौता किया है, जिसमें क्या सम्मिलित है? नेक्स्ट जनरेशन ऑपरेशन यानी एडवांस टेक्नोलॉजी समझ लो आप, एकीकृत प्रबंधन सिस्टम, आपदा से रिकवरी, सुरक्षा संचालन केंद्र जैसे कई विषयों पर इन्होंने समझौता किया है। मोटा मोटा हम समझते हैं कि भारतीय सेना ने LNT के साथ समझौता किया है। किस लिए? एडवांस IT नेटवर्क बनाने के लिए। दैट्स इट, बस इतना समझ लो। अब इसमें बात करते हैं LNT के बारे में। LNT का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई, महाराष्ट्र में। और इसके मुख्य कार्यकारी अधिकारी CEO कौन है? केशव पांडा। इंडियन आर्मी की बात करें, भारतीय सेना की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1895 में। और सेना प्रमुख कौन है अभी हमारे? जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। चलते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। हमारी अगली न्यूज़ है, जेफ बेजोस अरबपतियों की सूची में सबसे ऊपर। तो फोर्ब्स ने अपनी 34वीं वार्षिक अरबपतियों की सूची जारी की है, जिसका नाम है द रिचेस्ट 2020। तो इस लिस्ट में अमेजोन के संस्थापक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी जेफ बेजोस ने टॉप किया है, जो कि लगातार 3 सालों से टॉप पर बने हुए हैं। और इनकी अगर वेल्थ की बात करें, इनकी संपत्ति की बात करें, तो इनके पास है $113 बिलियन, यानी अगर हम रुपीज़ में कन्वर्ट करें तो 8.5 लाख करोड़ रुपए इनके पास है, इनकी संपत्ति है। अच्छा, इस सूची में दूसरे नंबर पर कौन है? इस सूची में दूसरे नंबर पर है माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक बिल गेट्स, जो कि 3 साल पहले टॉप पर रहा करते थे। आज ये सेकेंड नंबर पर है। तीसरे नंबर पर कौन है? फ्रांस के बर्नार्ड अर्नोल्ट, फ्रांस के है ये तीसरे नंबर पर है। अब फोर्ब्स की बात कर लेते हैं। फोर्ब्स की स्थापना कब हुई थी? 1917 में। इसके चीफ कौन है? स्टीव फोर्ब्स। और हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू जर्सी, US, अमेरिका में। अमेजोन की भी बात कर लेते हैं। अमेजोन की स्थापना हुई थी 1994 में। चीफ कौन है इसके, यानी CEO कौन है? जेफ बेजोस।
हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वाशिंगटन यूएस यानी अमेरिका में। अब चलते हैं अगली न्यूज की तरफ। अगली न्यूज है कोविड-19 से लड़ने के लिए अरुणाचल प्रदेश ने कोविड केयर ऐप लॉन्च किया है। अभी हर राज्य सरकार कोई ना कोई ऐप लॉन्च कर रही है कोरोना वायरस को खत्म करने के लिए। इसी बीच अरुणाचल प्रदेश ने भी अपना ऐप लॉन्च कर दिया है। क्या नाम है? कोविड केयर। क्यों लॉन्च किया है? जैसा कि हर राज्य सरकार अपने कोरोना वायरस के मरीजों को पता करने के लिए, उन्हें क्वारंटाइन करने के लिए ये एप्लीकेशंस यूज कर रही है, तो अरुणाचल प्रदेश ने भी इसी काम के लिए ये ऐप लॉन्च किया है। तो अरुणाचल प्रदेश ये ऐप जो कोरोना वायरस के मरीज हैं उन पर निगरानी बनाए रखने के लिए और जिन्हें क्वारंटाइन किया गया उन्हें अपनी निगरानी में रखने के लिए ये ऐप लॉन्च किया है। साथ में ये उन लोगों को जिन्हें क्वारंटाइन किया गया है और ये जो मरीज है कोरोना वायरस के, उन्हें सुविधाएं पहुंचाने के लिए ये ऐप लॉन्च किया है और उनके स्वास्थ्य की स्थिति जानने के लिए, उनके शरीर का टेम्परेचर जानने के लिए और उनमें जो कोरोना वायरस की बीमारी, उनके लक्षणों के बारे में जानने के लिए ये ऐप लॉन्च किया है अरुणाचल प्रदेश ने। इसकी सहायता से यूजर कॉल भी कर सकता है और अपनी जो भी क्वेश्चन है, जो भी क्वेरी है, वो पूछ सकता है कोविड केयर एप्लीकेशन के माध्यम से। अब हमारे लिए इस न्यूज़ में क्या इंपॉर्टेंट रहेगा? हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा कि कोविड केयर एप्लीकेशन किस राज्य सरकार ने लॉन्च की है, तो हमारा आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश ने। अब जान लेते हैं अरुणाचल प्रदेश के बारे में। तो राजधानी है इसकी ईटानगर, मुख्यमंत्री का नाम है पेमा खांडू और राज्यपाल है बीडी मिश्रा। मिश्रा से आपको याद आ रहा होगा एक और राज्य के राज्यपाल है जिनका सरनेम मिश्रा है, वो है राजस्थान के कलराज मिश्रा। चलते हैं अगली न्यूज की तरफ। अगली न्यूज क्या है? मानव विकास मंत्रालय ने डिजी लॉकर को नेशनल एकेडमी डिपॉजिटरी घोषित किया। इस न्यूज को समझने के लिए हमें 3 चीजों को समझना पड़ेगा। डिजी लॉकर क्या होता है? डिजी लॉकर एक एप्लीकेशन है जिसमें हम अपने डॉक्यूमेंट्स को सेव रख सकते हैं, यानी अपने आधार कार्ड, पैन कार्ड और लाइसेंस, जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं, मार्कशीट वगैरह होती है, इसको हम डिजी लॉकर में सेव रख सकते हैं। और नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी क्या होती है? जो जितना भी ऑनलाइन डेटा सेव होता है वो किसके पास होता है? नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी के पास। और यूनिवर्सिटी अनुदान आयोग क्या है? हमारी जितनी भी हायर एजुकेशन की जितने भी मार्कशीट वगैरह और जितनी भी डिटेल वो किसके पास होती है? यूजीसी के पास होती है। अब समझते हैं इस न्यूज़ को। मानव विकास मंत्रालय ने डिजी लॉकर को स्थायी योजना के रूप में नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी घोषित करने के लिए यूनिवर्सिटी अनुदान आयोग को आदेश दिए हैं। यानी यूजीसी को ये आदेश दिए हैं कि जितने भी ये ऑनलाइन डेटा होंगे वो किस में होंगे? डिजी लॉकर में होंगे। यानी डिजी लॉकर में जो भी डॉक्यूमेंट होगा वो लीगल माना जाएगा। साथ में उपयोगकर्ता को इसके लिए कोई चार्ज भी नहीं देना पड़ेगा, यानी फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। आप इसमें अपने डॉक्यूमेंट्स फ्री ऑफ कॉस्ट अपलोड कर सकते हैं। और ये यूजीसी है, ये जो यूजीसी है ये हर छात्र के खाते को सत्यापित करने के बाद ही अपलोड करने को अलाउ करेगी। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है इस न्यूज़ में? हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि डिजी लॉकर को नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी घोषित कर दिया गया है। बस इतना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अब बात कर लेते हैं मानव संसाधन विकास मंत्रालय के बारे में। तो इसके मिनिस्टर है रमेश पोखरियाल निशंक और स्टेट मिनिस्टर राज्य मंत्री है संजय शामराव धोत्रे। चलते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। अगली न्यूज़ है विजडन ने दुनिया के अग्रणी क्रिकेटर के रूप में बेन स्टोक्स को 2020 के लिए नामित किया है। तो ये जो विजडन है ये ब्रिटेन की एक क्रिकेट एसोसिएशन, एक संस्था है जिसने विजडन्स लीडिंग क्रिकेटर इन द वर्ल्ड नामक एक अवार्ड जारी किया है, जिसमें टॉप पे किसे रखा? बेन स्टोक्स को। तो बेन स्टोक टॉप पे है। ये कहाँ के हैं? ये इंग्लैंड के हैं, ऑलराउंडर है, क्रिकेट में ऑलराउंडर है और ये इंग्लैंड के हैं। तो इन्हें 2020 अग्रणी क्रिकेटर के रूप में नामित किया है, यानी लीडिंग क्रिकेटर के नाम पे इन्हें नामित किया है। यह है पुरुष कैटेगरी में। महिला कैटेगरी में कौन है? महिला कैटेगरी में है ऑस्ट्रेलिया की एलिसे पेरी। एलिसे पेरी ऑस्ट्रेलिया की है और ये महिला कैटेगरी में टॉप पे है विजडन्स लिस्ट में। अच्छा, ये तो रही विजडन्स की 2020 लिस्ट। अब बात कर लेते हैं बेस्ट टेस्ट बैट्समैन कौन है। तो बेस्ट टेस्ट बैट्समैन है स्टीव स्मिथ फर्स्ट नंबर पे और सेकंड नंबर पे है विराट कोहली। बेस्ट ओडीआई बैट्समैन में कौन है? विराट कोहली। यानी 50-50 वाला जो मैच होता है ओडीआई उसमें टॉप पे है विराट कोहली, सेकंड नंबर पे है रोहित शर्मा, दोनों इंडियंस हैं। और अब बात करते हैं बेस्ट T20 बैट्समैन के बारे में, यानी 2020 मैच में कौन टॉप पे है? तो बाबर आजम, जो कहाँ के हैं? पाकिस्तान के हैं, और KL राहुल, ये इंडियन है। अब चलते हैं अगली न्यूज की तरफ। अगली न्यूज है जेम्स बॉन्ड फिल्म में काम कर चुके अभिनेत्री ऑनर ब्लैकमैन का हाल ही में निधन हो गया। तो ये कहाँ से थी? ये लंदन यूके यूनाइटेड किंगडम से थी, लंदन से थी। तो इनका हाल ही में निधन हो गया। हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है? हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है कि ऑनर ब्लैकमैन कहाँ से थी? ये लंदन से थी और इनका हाल ही में निधन हो गया। ये किस क्षेत्र से संबंधित थी? तो ये अभिनेत्री थी,
यानी ये सिनेमा से संबंधित है। चलते हैं अगली न्यूज की तरफ। अगली न्यूज है पूर्व रियल मैड्रिड, एटलेटिको और बार्सिलोना के कोच रेडोमिर एंटिक का निधन हो गया है। तो रेडोमिर एंटिक किस क्षेत्र से संबंधित है? ये स्पोर्ट्स से रिलेटेड पर्सन है, यानी रियल मैड्रिड, एटलेटिको और बार्सिलोना के कोच है जिनका हाल ही में निधन हो गया है। वे किस देश से हैं? वे हैं सर्बिया से। अच्छा, सर्बिया से है। सर्बिया की कैपिटल क्या है? बेलग्रेड। और यहाँ पे मुद्रा यानी करेंसी क्या चलती है? दिनार, सर्बियन दिनार। अब इस न्यूज़ में हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट रहेगा कि रेडोमिर एंटिक किस देश से हैं? वह है सर्बिया से हैं। और वे किस क्षेत्र से संबंधित है? तो वह स्पोर्ट्स से रिलेटेड पर्सन है, यानी वो कोच थे। चलते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। अगली न्यूज़ है भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के नए एमडी एंड सीईओ के रूप में पराग राजा को नियुक्त किया गया। तो अभी भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने एमडी एंड सीईओ के रूप में पराग राजा को नियुक्त किया है। पराग राजा को ये किसका स्थान लेंगे? ये विकास सेठ का स्थान लेंगे, यानी विकास सेठ रिटायर होंगे और पराग राजा यहाँ पे नियुक्त किए जाएंगे मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में। भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस की बात करते हैं। इसकी स्थापना हुई थी 2005 में और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, यानी मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में। अभी कुछ दिनों पहले भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस न्यूज़ में था। क्यों न्यूज़ में था? इसने एक बैंक के साथ पार्टनरशिप की थी, यानी समझौता किया था कोविड-19 की बीमा पॉलिसी के लिए। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है किस बैंक के साथ इन्होंने ये समझौता किया था। चलते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। अगली न्यूज़ है चाइना टॉप्स इन इंटरनेशनल पेटेंट फाइलिंग इन 2019। तो चाइना ने इंटरनेशनल लेवल पे पेटेंट कराने के मामले में सबसे टॉप पे रहे हैं। पेटेंट कराने के मामले में कैसे? तो अपने प्रोडक्ट्स को सबसे ज़्यादा पेटेंट किसने कराया? चाइना ने। कितने? 2,65,800 प्रोडक्ट्स का इन्होंने पेटेंट करवाया है, जो कि पिछले साल 2018 से 5.2% ज़्यादा है। अच्छा, इस साल चाइना ने टॉप किया, पिछले साल अमेरिका टॉप पे था। इस साल किसने टॉप किया है? चाइना ने, पेटेंट कराने के मामले में। पेटेंट क्या होता है? अगर कोई प्रोडक्ट आपने उत्पादित किया है फर्स्ट टाइम, या आपकी टेक्नोलॉजी से आपने उसे प्रोड्यूस किया है और आप चाहते हैं कि उसे और कोई ना बनाए, तो आप उसका पेटेंट करा सकते हैं। इसका बेस्ट एग्जांपल मैं आपको बताता हूं। लेज जो कंपनी होती है चिप्स की, वो क्या करती है? अपने आलू खुद उत्पादित करती है अपनी खुद की किस्म से, और उसने उस आलू की किस्म का क्या करा रखा है? पेटेंट। यानी उसके अलावा उस किस्म के आलू और कोई नहीं उगा सकता उसकी परमिशन के बिना। लेकिन गुजरात के कुछ किसानों ने उस किस्म के आलू उगा लिए, तो उस लेज कंपनी ने उन पे केस कर दिया, यानी उन्हें उगाने के लिए मना कर दिया, यानी उनकी परमिशन के बिना वो नहीं उगा सकते। ये होता है पेटेंट। चलते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। अगली न्यूज़ है मानव विकास मंत्रालय ने कोविड-19 से लड़ने के लिए समाधान लॉन्च किया। यानी क्या है ये समाधान? समाधान है एक मेगा ऑनलाइन चैलेंज। एक शानदार इनिशिएटिव है उन लोगों के लिए जो कुछ प्रयोग करना चाहते हैं या नई खोज करना चाहते हैं। उन लोगों के लिए एक बेस्ट प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने। क्या नाम है? समाधान, मेगा ऑनलाइन चैलेंज। तो इसमें अगर कोई आप प्रयोग करना चाहते हैं, कोई नई खोज करना चाहते हैं, तो आप इस समाधान को ज्वाइन कर लीजिए और अपने जो भी खोज, आपकी जो भी प्रयोग करना चाहते हैं वो इसके अंतर्गत कर सकते हैं और अपने आधार को मजबूत कर सकते हैं। इसमें कौन कौन से प्रयोग किए जा सकते हैं? इसमें सिर्फ वो प्रयोग किए जा सकते हैं जो सरकारी एजेंसियों के हित में हो, उन्हें काम में आए, स्वास्थ्य सेवाओं में काम आए, अस्पतालों में काम आए और कोरोना वायरस जैसी महामारी से लड़ने में वह काम आए, या फिर अन्य कोई आपदा जिसमें इससे तुरंत समाधान ढूंढा जा सके। ऐसी चीज़ों का आप प्रयोग कर सकते हैं या उन चीज़ों की खोज कर सकते हैं इस समाधान मेगा ऑनलाइन चैलेंज में। काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है मानव संसाधन विकास मंत्रालय का। तो अब जान लेते हैं मानव विकास संसाधन मंत्रालय के बारे में। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं, आवेदन इसका 14 अप्रैल तक ही है, यानी आप 14 अप्रैल से पहले इसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप कोई खोज या कोई प्रयोग करना चाहते हैं, आपके पास कोई टेक्नोलॉजी है, उसे आप उजागर करना चाहते हैं, तो आप इसे ज्वाइन कर लीजिए 14 तारीख से पहले 14 अप्रैल से पहले। अब जान लेते हैं मानव विकास मंत्रालय के बारे में। तो इसके मंत्री यानी मिनिस्टर है रमेश पोखरियाल निशंक और राज्य मंत्री है संजय शामराव धोत्रे। चलते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। अगली न्यूज़ है भारतीय रेलवे ने जीवन नाम से सबसे सस्ता वेंटिलेटर तैयार किया है।
तो भारतीय रेलवे ने अपनी कपूरथला रेल कोच फैक्ट्री में जीवन नामक सबसे सस्ता वेंटिलेटर तैयार किया है। अभी कुछ दिनों पहले आईआईटी मद्रास और आईआईटी कानपुर ने भी सबसे सस्ता वेंटिलेटर तैयार किया था, लेकिन उनसे भी सस्ता वेंटिलेटर किसने तैयार किया है? भारतीय रेलवे ने, जिसकी लागत कितनी है? मात्र 10,000 रुपये। अब ये वेंटिलेटर इन्होंने तैयार तो कर लिया, लेकिन इसकी परमिशन आईसीएमआर से लेना बाकी है। आईसीएमआर बोलते हो इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च। हम जो भी प्रोडक्ट बनाते हैं मेडिकल से रिलेटेड, कोई भी इक्विपमेंट, कोई भी मेडिसिन, तो हमें इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च से परमिशन लेनी होती है। उनके द्वारा अलाउ करने के बाद ही हम उसे पब्लिक कर सकते हैं। तो भारतीय रेलवे ने ये वेंटिलेटर तैयार तो कर लिया, लेकिन इसकी परमिशन बाकी है। परमिशन लेने के बाद, परमिशन मिलने के बाद ये 100 वेंटिलेटर प्रतिदिन बनाने की क्षमता के साथ बनाएगा। अब हमारे देश में प्रेजेंट में कितने वेंटिलेटर है? हमारे देश में सिर्फ 57,000 के आसपास वेंटिलेटर है। हालांकि अभी इनकी जरूरत इतनी तो नहीं है, लेकिन अगर हमारे देश में कोरोना वायरस की स्थिति बिगड़ती है तो ये वेंटिलेटर काफ़ी कम है, यानी इनकी आवश्यकता काफ़ी ज़्यादा रहेगी। तो इसी काम के लिए डीआरडीओ, इंडियन रेलवे, कई आईआईटीज मिली हुई है वेंटिलेटर तैयार करने में। अब हम जान लेते हैं इंडियन रेलवे के बारे में। इंडियन रेलवे की स्थापना कब हुई थी? 1853 में। हमारे रेलवे मिनिस्टर कौन है? पीयूष गोयल। और रेलवे राज्य मंत्री है सुरेश अंगाड़ी। और हमारे रेलवे के अध्यक्ष कौन है? विनोद कुमार यादव। इन्हें वापस से इलेक्ट कर लिया गया है। इस न्यूज़ में हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट रहेगा कि जीवन नामक पहल किसकी है? इंडियन रेलवे की। किस मामले में? सबसे सस्ता वेंटिलेटर तैयार करने में। अब ये थी आज की मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़। अब चलते हैं आगे। क्या है हमारे लिए? आगे है क्विज। क्विज किसकी? कल जो हमने न्यूज़ फॉर्म में जो न्यूज़ पढ़ी थी उनका आज क्विज करेंगे। चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। आज का पहला प्रश्न है, एयरटेल पेमेंट बैंक ने कोविड-19 के लिए किसके साथ मिलकर बीमा पॉलिसी लॉन्च की है? तो हमारा आंसर हो जाएगा भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के साथ। भारतीय जनरल इंश्योरेंस के साथ इसने ये बीमा पॉलिसी लॉन्च की है। अच्छा, भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस ने कुछ दिनों पहले एक बैंक के साथ भी इसी कोविड-19 की बीमा पॉलिसी के लिए एक समझौता किया था। मैंने अभी पहले भी आपको पूछा है, आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करने के लिए कहा है, लेकिन मैं अब आपको बता देता हूं। द डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर डीबीएस बैंक के साथ भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस ने साझेदारी की थी। अच्छा, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस के साथ किसने साझेदारी की है इसी कोविड-19 बीमा पॉलिसी के लिए? तो वो किया है भारत पे ने। भारत पे ने आईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस के साथ पार्टनरशिप की है। बजाज अलायंस जनरल इंश्योरेंस, इसके साथ किसने किया है? इसके साथ किया है फोन पे ने बजाज अलायंस जनरल इंश्योरेंस के साथ कोविड-19 की बीमा पॉलिसी के लिए साझेदारी की है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, यूएस एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट यूएसएआईडी ने भारत को $1 बिलियन देने की घोषणा की। यूएसएआईडी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो हमारा आंसर हो जाएगा यूएसए में यूएसएआईडी, यूएस एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट का मुख्यालय है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, 5T प्लान किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा दिल्ली। तो ये 5T प्लान दिल्ली ने लॉन्च किया है। अब हमारे पास ऑप्शन है कर्नाटका, केरल और आंध्र प्रदेश। इन्होंने भी कोई ना कोई स्कीम लॉन्च की है कोरोना वायरस के चलते। तो कर्नाटक ने क्या क्या लॉन्च किया? कर्नाटक ने लॉन्च किया जनसेवा, नमस्ते ओवर हैंडशेक और कोरोना वॉच। ये किसकी है? कर्नाटक की है। केरल ने क्या लॉन्च किया? केरल ने लॉन्च किया है ब्रेक द चेन योदाहू एप्लीकेशन। और आंध्र प्रदेश की क्या है? मोबाइल हैंड वॉश फैसिलिटी। ये आंध्र प्रदेश की है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है, कोविड-19 के मरीजों पर निगरानी रखने के लिए किस राज्य ने भारत का पहला स्वचालित ऐप लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तेलंगाना। तेलंगाना सरकार ने भारत का पहला स्वचालित ऐप लॉन्च किया है। अच्छा, झारखंड ने क्या किया? झारखंड ने एक प्रज्ञान इनिशिएटिव चालू किया था। और राजस्थान ने क्या किया? राजस्थान ने राजकोप सिटीजन्स ऐप लॉन्च किया था कोरोना वायरस के लिए। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, डीआरडीओ ने सैनिटाइजेशन एनक्लोजर और फेस शील्ड मास्क विकसित किया है। डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर बलराम भार्गव, जी सतीश रेड्डी, के सिवान, विनोद कुमार यादव। हमारा आंसर हो जाएगा जी सतीश रेड्डी। तो डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? जी सतीश रेड्डी। अच्छा, डॉक्टर बलराम भार्गव कौन है? डॉक्टर बलराम भार्गव आईसीएमआर के अध्यक्ष हैं। के सिवान इसरो के अध्यक्ष हैं। विनोद कुमार यादव इंडियन रेलवे के अध्यक्ष हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है, एसआईडीबीआई
MSMEs को आपातकालीन कार्यशील पूंजी प्रदान करेगा। SIDBI का मुख्यालय कहाँ पर है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लखनऊ। तो SIDBI का जो हेडक्वार्टर मुख्यालय है वो कहाँ पे? लखनऊ में। दिल्ली में किस बैंक का मुख्यालय? तो पंजाब नेशनल बैंक का है। और चेन्नई में किसका है? चेन्नई में हमारे है इंडियन बैंक का और इंडियन ओवरसीज बैंक का। और वडोदरा में किसका है? वडोदरा में है बैंक ऑफ बड़ौदा का। बैंक ऑफ बड़ौदा का वडोदरा में है। इंडियन बैंक और इंडियन ओवरसीज बैंक का चेन्नई में है और पंजाब नेशनल बैंक का दिल्ली में है। चलते हैं आगे। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, कन्नड़ हास्य अभिनेता बुलेट प्रकाश का निधन हो गया, वे किस राज्य से थे? तो हमारा आंसर होगा कर्नाटक। तो वह कर्नाटक राज्य से थे। कौन? बुलेट प्रकाश, जिनका हाल ही में निधन हो गया। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, क्वारंटाइन किए गए लोगों पर नजर रखने के लिए किस राज्य सरकार ने रक्षा सर्वे ऐप लॉन्च किया है? तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आपको इसका आंसर आता है तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए, और अगर नहीं आता तो आप नीचे जाइए, कमेंट बॉक्स में आपको आंसर मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे की वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे।